भाई साहब, ओ दादाजी बैठो ना यार, मैंने बोला नहीं अभी। Awesome, sir. हाँ हाँ, अच्छा इसके बाद आप लोगों को एक क्या प्रॉब्लम, उनने रिक्वेस्ट बोली बोली सर, मेरे को मैं तो वैसे ही डिमोरलाइज हो गया उनके जाने से। ओके, एक बात योगिनी हैज रिमाइंडेड मी, सो आई एम जस्ट टेकिंग। योगिनी जी ने बोला, मैं आपको एक बात बता दूं, दिस व्हेन दिस फिल्म केम, लॉट ऑफ पीपल refused to give it even one star. They said this film doesn't even deserve any star. It's a propaganda and all those kind of thing. Huffington Post, somebody wrote that. And 2016, when the year ends and they make a list of 10 best films, you'll be surprised. The first film was Dangal, and the second was Buddha in Akal. We sent this book to some of the, there are three or four big publishing, we sent it to some everybody. All of them rejected this book. One of them wrote saying that yes, Vivek may be a good filmmaker, but who is interested in reading his personal account? So, book came. Within 3 days, it touched number one bestseller in politics category, which is still it is there. मुझे शुरू में थोड़ा problem था, रविश कुमार और शशि थरूर की book आगे थी, but now we are number one. Overall, all the books on Amazon, anywhere in the world, it's at number 22. For a new author to even cross top 1,000 is impossible. This is unprecedented. This is in top 5 mover shakers on Amazon. And this has, within 3 or 4 days, it went for second reprint. And before the second reprint could come, the demand was so high that today is in the 4th reprint. And within 10 days, if this all happened in 10 days, we don't even have books to sell outside. Seriously. And there is a major crisis because the publishers thought, ठीक है थोड़ी बहुत किताबें हैं, कुछ लोग जो हैं वो खरीदेंगे। सो इट हैज बिकम अ मूवमेंट, सो थैंक्स फॉर दैट। आफ्टर दिस देयर विल बी वन बुक व्हिच ऑल ऑफ अस विल साइन हु आर ऑन द स्टेज एंड दैट विल ऑक्शन, एनीबॉडी हु वांट्स टू टेक दैट ऑक्शन, नॉट बिकॉज वी वॉन्ट टू मेक एनी मनी। गरुड़ा इज अ एनजीओ, आई एम बुद्धा इज अ एनजीओ एंड इंडियन अकेडमी इज एनजीओ एंड दीज आर नॉट द एनजीओज विच रन ऑन फंडिंग, दीज आर द एनजीओज वेयर ऑल ऑफ अस आर पुटिंग अवर ओन मनी for a certain cause. The cause is, if this book doesn't work, nobody will ever write a book like this. So please, there are not many books, but you can order on Amazon. Normally it takes one day. For next 10 days, it's going to take some 3 days, 4 days, because the books are still in publishing. So thank you for your cooperation. Thank you, Vivekji, for sharing your thoughts, what went behind in writing this book. Definitely, it's an inspiration for each and every one of us. And now, I would like to invite Anupam Kher ji, who's come. Not here, maybe he can sit and do that. मेरे चीफ गेस्ट तो आज ये हैं। You know, life is full of surprises. And pleasant surprises, not that I'm taking anybody. कि कितने intelligent लोग बैठे हैं मेरे अलावा, मतलब कितना अच्छा बोले आप और विवेक, मैंने बहुत साल आपके हाथ काम किया मगर इतना अच्छा और इतनी clarity of thought है आपकी, it's really fantastic. What an educative session it was, you talked, but मैं तो आज समझा अर्बन नक्सल के बारे में. That's a fact. I come from a small town, now it is a huge town, from a lower middle class. Mera desh mujhse 8 saal bada hai. Main jis 55 mein born hua tha, Hindustan 47 mein azad hua tha, to main hamesha India ko apna bada bhai samajh ke chalta raha. It's a fact. That's how I lived. Aur mujhe bahut saalon tak pata hi nahi chala ki desh mein या जिंदगी में ईमानदारी के अलावा कोई और चीज़ भी होनी चाहिए, बिकॉज वी वर वेरी पुअर, वी वर, माई फादर वॉज अर्निंग 90 rupees पर मंथ एंड वी वर 14 इन वन फैमिली, दादा चाचा वगैरह, एंड वी वर हैप्पी,
that was the most amazing thing. And once I asked my grandfather, I said, we are very poor, why are we happy? His answer was phenomenal. He said, when you are very poor, the cheapest luxury is happiness. तो मुझे समझ में नहीं आया कि लोग अलग तरह की भी सोचते हैं जो हमारे स्कूल की प्रेयर थी सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा मतलब आठ साल हुए थे आज़ाद हुए को मगर प्रेयर ये थी सो मुझे लगता था और जितने भी आसपास रहने वाले थे वो कोई क्लर्क था कोई हेड क्लर्क था सो सोसाइटी एंड नेबरहुड वॉज द सेम काइंड ऑफ इकोनॉमिक स्ट्रक्चर ये तो अभी इकोनॉमिक स्ट्रक्चर वर्ड्स वगैरह मैं अब इस्तेमाल करता हूँ तब तो सब लोग मतलब DAV स्कूल में पढ़ा था मैं हिंदी मीडियम स्कूल में आई वेंट टू अ स्कूल वेयर ABCD वर टॉट इन फिफ्थ स्टैंडर्ड मतलब द फर्स्ट टाइम आई स्पोक इन इंग्लिश वॉज इन बॉम्बे आफ्टर आई केम हेयर टू बिकम एन एक्टर सो फॉर मी लाइफ वॉज वेरी सिंपल एंड एवरीथिंग वॉज बट मुझे तो ये सिखाया गया सो मुझे कोई भी चीज़ सरप्राइजिंग नहीं लगती थी आई रैन अवे फ्रॉम होम Stealing 100 rupees from my mother's temple to give an audition for my acting class, got caught, got slapped around. मेरे normal father थे, normal mother थे, mother बहुत मारती थी बात-बात पे. पढ़ाई लिखाई में बिल्कुल बकवास मैंने ज़िंदगी में कभी 38% marks से ज़्यादा नहीं लिए कभी भी नहीं मतलब I was never great in sports also. I was so slow that once my PT teacher saw me running, he said, even if you run alone, you will come second. There was nothing extraordinary about me. So when you call me as a major guest today in a book launch, I feel very impressed with myself. So I have a greatest quality, which is, I personally feel, which is a sense of wonder about life. So every time something like this happens, and I feel everybody who is sitting here has 100% got more than 38% marks. ये तो आजकल 90 से कोई नहीं मैं तो आज पागल हो जाता हूँ 99% पागल हैं क्या 99% marks लेने वाले मतलब पेरेंट्स भी मतलब बेवकूफ हैं और बच्चे भी बेवकूफ हैं 99% marks but my father celebrated my failures and my mediocrity because उनको पता ही नहीं था कि शायद इंटेलिजेंट क्या मेरा बेटा क्लर्क बनेगा जो भी बनेगा it's only when I as life unfolded itself I suddenly discovered that there are other kinds of people also जो बेईमानी में विश्वास करते हैं जो चालाकी में विश्वास करते हैं तो मेरी स्लेट जो थी वो सफ़ेद थी या काली थी बिल्कुल साफ थी तो धीरे धीरे उस पर इम्प्रेशन चेंज होते चले गए व्हेन आई फर्स्ट वेंट टू नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा दैट वाज द फर्स्ट टाइम आई एनकाउंटर दैट स्टूडेंट्स आर डिफरेंट काइंड्स ऑफ पीपल आल्सो वी हैड आर डिपार्टमेंट ऑफ ड्रामा मीन्स ड्रामा स्कूल के जो हमारे डायरेक्टर थे मिस्टर अलकाजी इज फाइनेस्ट टीचर ऑफ एक्टर्स इन एक्टिंग और ड्रामा इन द वर्ल्ड अकॉर्डिंग टू मी अंग्रेजी में बात करते थे और सूट पहनते थे और पढ़े लिखे ऐसे थे उनको देख के लगता था हे भगवान परमात्मा खुद एक्टिंग सिखाने आ गए उनके खिलाफ जब पहली बार मैं थर्ड ईयर में था हड़ताल हुई आई वॉज शॉक्ड क्यों कि ये अंग्रेजी में बात करते हैं पढ़े लिखे हैं ऑटोक्रेटिक हैं और हमारे को ड्रामा स्कूल में पंचुअल होने को बोलते हैं है? और हमको हमारे को बास्केटबॉल नहीं बॉल नहीं खेलने देते हैं हमको रिक्रिएशन के लिए सैटरडे संडे को छुट्टी नहीं मिलती मैं सोचता था कि ये 24 घंटे कम है पढ़ने के लिए 24 घंटे एक्टिंग सीखने के लिए कम है 7 दिन कम पढ़ते हैं हफ्ते में 365 दिन कम पढ़ते हैं साल में आई वॉन्ट टू बी इन द लाइब्रेरी आई वॉन्ट टू कॉन्स्टेंटली एंड देर इज़ ए मेजॉरिटी ऑफ ग्रुप पीपल हु आर सेइंग अलकाजी साहब को निकालो बिकॉज ये जो है इन्होंने डिक्टेटरशिप करा चला रखी है ड्रामा स्कूल में दैट वॉज द माई फर्स्ट एनकाउंटर दैट देर कैन बी अ डिफरेंट परस्पेक्टिव अबाउट लाइफ ऑल्सो देर इज अ डिफरेंट नरेटिव अबाउट लाइफ ऑल्सो एंड मिस्टर अलकाजी वॉज स्टैंडिंग देयर अलोन और हम आठ स्टूडेंट थे ऑल एट ऑफ अस आर वेरी सक्सेसफुल टूडे ऑल दोज पीपल हु वेंट ऑन ए हड़ताल हैव नथिंग डू इन लाइफ नथिंग वो बस नारे लगाते रह गए और वो मिस्टर अलकाजी वहां पर खड़े हैं और ये इट्स लाइक
इट्स लाइक मेरे स्कूल के लोग अगर मेरे खिलाफ आज हड़ताल करें तो आई विल बी शॉक्ड. तो उनके लिए कितनी ह्यूमिलेशन, उन्होंने अपनी ज़िंदगी के, बॉम्बे से गए थे, बॉम्बे में थिएटर करते थे, उन्होंने अपनी ज़िंदगी के, उन्होंने नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा ज्वाइन एस्टेब्लिश किया था, 35 साल उन्होंने दिए थे अपनी लाइफ के, और आज उन्हीं के स्कूल के स्टूडेंट उनको बोल रहे थे ऐसे थोड़ा चलता है स्कूल, ये नहीं होता यहाँ पर, डेमोक्रेसी नहीं है यहाँ पर, यहाँ पर हमको अंग्रेजी में बात करनी है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं है. हाँ नहीं, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन मुझे समझ नहीं आएगी, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन आज तक नहीं मुझे समझ में क्या होता है हमारे देश में आज जिसका. तो दैट वॉज द फर्स्ट एनकाउंटर. दूसरी तो मतलब डराया गया उनको, तो मैंने कहा कि मैं तो मिस्टर अलकाजी के साथ हूँ बिकॉज ये मेरे गुरु और इन्होंने मुझे, मैंने जो भी सीखा इनसे सीखा है. तो बोल दिया, वर्ड पड़ गया, चमचा है ये सारा चमचा है. बट आई नेवर, माई अपब्रिंगिंग वॉज दैट नो, आई एम जस्ट बिलीविंग दैट वॉट माई टीचर टॉट मी. देन वेन आई केम टू बॉम्बे, क्योंकि मुझे अंग्रेज़ी बोलनी नहीं आती थी, और मैं अंग्रेज़ी लिख लेता था और अंग्रेज़ी मैं पढ़ लेता था मगर बोलता नहीं था, तो मेरे को कोई सीरियसली लेता ही नहीं था, खासकर ये फिल्म के क्राउड में. कि मैं सोचता था मैं इनसे ज़्यादा अच्छा जानता हूँ, मगर मैं एक्सप्रेस नहीं कर पाता, तो आई वॉज मेड टू फील स्मॉलर बिकॉज आई कुड नॉट कम्युनिकेट इन इंग्लिश. अगेन माई अपब्रिंगिंग वॉज दैट देयर इज़ नथिंग फील स्मॉलर, हम हिंदी में सारे बात करते हैं, क्या फ़र्क पड़ता है. बट देर वॉज अ ग्रुप ऑफ पीपल हु मेड मी फील स्मॉलर बिकॉज आई कुड नॉट कम्युनिकेट इन अ लैंग्वेज विच दे थॉट मेक्स यू फील सुपीरियर. So there is a constant effort which will people will make you feel smaller, not, and if you think that you need to feel smaller, then you will feel smaller. But they will, as you said very correctly, they will confuse you. क्या अंग्रेजी बोलनी ज़रूरी है? तो मेरे एक चाचा जी, पहली हमारे जो चाचा जी एक ही थे ग्रेजुएट हमारे पूरे खानदान में, मतलब उनको मैंने चिट्ठी लिखी और उनको मैंने कहा कि मेरे को अंग्रेज़ी बोलना ज़रूरी है मेरे लिए. तो उन्होंने कहा बेटा किसी भी लैंग्वेज को सीखने के लिए बोलना शुरू कर दो. तो मैंने डिसाइड किया जब मैं स्ट्रगलिंग एक्टर था बॉम्बे में कि 4 बजे से लेकर 6 बजे तक मैं सिर्फ अंग्रेजी में बात करूंगा. मेरे सारे दोस्त 4 से 6 तक भाग जाते थे मेरे पास, आ गया अभी अंग्रेजी में बात करेगा. मैं चाहे सब्जी वाले से बात करनी है, चाहे किसी आईएएस ऑफिसर का बात करनी है, चाहे किसी अनपढ़ डायरेक्टर प्रोड्यूसर से बात करनी है, आई विल ओनली स्पीक इन इंग्लिश माई फ्रेंड. सो वो भी मैंने कर लिया बिकॉज मेरा पर्पस था कि मैं इनको अपने आप को छोटा महसूस नहीं कराने दूंगा. देन आई सेड काम नहीं मिला, तीन साल तक काम नहीं था. आई हैड टू स्लीप ऑन द प्लेटफॉर्म, आई वॉज स्लीपिंग ऑन द बीच, देर वॉज नो वर्क कमिंग अप, आई हैड फिनिश्ड माई एग्जॉस्टेड माई वॉट एवर मनी आई हैड अर्नड. और मेरे फादर को तो पैसे देने की उनको हिम्मत नहीं थी. आई ऑल्सो लुक्ड एट लाइफ फ्रॉम अ कॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू. माई फर्स्ट लैंडलेडी वॉज अ धोबन. उनके एक छोटी सी कोई 10x8 का दुकान उनके घर था, तो बेडरूम में जो था हमारा था वो हम सोते थे 4 लड़के स्टूडेंट्स, और एक किचन जो था वो पर्दे से अलग होता था, उस तरफ उसके बच्चे सोते थे. तो मैंने उसको बोला कि मेरे को एड्रेस दे दो यहाँ का, मेरे को अपने फादर को एड्रेस भेजना है. जब उन्होंने मुझे, उसके बेटे ने जो पढ़ा लिखा नहीं था, उसने कुछ लिख के दिया कि ये मेरा एड्रेस है. जब मैंने एड्रेस देखा तो मैं ज़ोर से मुस्कराया. उसमें क्या एड्रेस था? अनुपम खेर 2x15 खेरवाड़ी खेर नगर खेर रोड बैंड्रा ईस्ट. भाई साहब अब देखिए, दिस इज व्हाट लाइफ इज अबाउट. इनको मैंने जिंदगी भर के लिए एक स्टोरी दे दी कि अनुपम खेर ने मेरे को रोका. ये अपने बच्चों को बताएंगे, इनके बच्चों को बताएंगे, उनके बच्चे उनको बताएंगे. This is a smart marketing step work that I have done. So, मेरा कहने का मतलब यह है कि constantly people like these will try to make you feel smaller, will try to make you confused. Finally got a first film. I was 28. I was given the role of a 65-year-old man in Saransh. Shooting से 10 दिन पहले मुझे पता लगा, मेरे दोस्त ने कहा कि तेरे को फिल्म से निकाल दिया है. And this is a fact. This is why I'm not scared of anybody, because that is the power of self-made person. जब आप किसी से इस बात से नहीं डरते ना, लोग आपको इस बात से डराते हैं कि ये आपकी कमजोरी है. तो मुझे फ़ोन करके किसी ने बोला, मेरे दोस्त सुहास खांड के, उसने कहा मैं कल राजश्री प्रोडक्शन के ऑफिस में गया था
और वहां पर मैंने सुना है कि तू मेन रोल नहीं कर रहा है, जिसकी मैं 6 महीने से रिहर्सल कर चुका था, रोज शिवाजी पार्क जाके बैठता था और देखता था बुजुर्ग लोगों को कैसे अपने बच्चों को खिलाते हैं, एंड आई हैड वर्कड वेरी हार्ड फॉर दैट। और एक जनवरी 1984 को फिल्म की शूटिंग शुरू होने वाली थी, 20 दिसंबर 1983 दिस फ्रेंड ऑफ माई टोल्ड मी दैट यू आर नॉट डूइंग द मेन रोल, संजीव कुमार इज डूइंग द मेन रोल। आई वॉज हॉरिफाइड बिकॉज आई वॉज गोइंग थ्रू वर्स्ट पीरियड ऑफ माई लाइफ, humiliation, lack of dignity. It was a burst. I mean, I was an educated gold medalist from the National School of Drama. So I called up Mr. Bhatt and I said, Bhatt sahab, मैंने एक अफवाह सुनी है कि इतना लोग बकवास करते हैं कि मैंने सुना कि मैं ये रोल नहीं कर रहा हूँ। Bhatt sahab बड़े कैजुअली बोले, हाँ अनुपम और राजश्री, people want established actor, they are not taking a newcomer. So don't worry, you do the other old man's role. Okay, bye. So then I thought, this is an amazing, unbelievable industry that I am made to feel that, and he's so casual about it. In fact, I just went to his house this last night. So maine kaha ki main is shahar ko chhod deta hu, this city does not deserve me, I will go back, I will become a teacher, I will become in Lucknow, in Shimla or in Delhi, but I will leave this city. But now I said, now I can tell him what I think of him. Because my grandfather used to say always that if you want to be equal with anybody in the world, just don't expect anything from the other person. If I'm not expecting anything from you, sir, then we are equals, na? So, mere ko suddenly is baat se power ka ehsaas hua. Maine taxi mein apna sara saman rakha, hold all hote the, un dino wo bistar laga ke, aur trunk rakha apna, aur main pahunch gaya Bhatt sahab ko batane ki what do I actually think of him. On my way to VT station on the 21st of December 1983, so lift was not working, he was on the 6th floor, Green Acre, I still remember, Pali Hill. Par aadmi ko jab bahut gussa aata hai na to bahut shakti milti hai. To main lift mein gaya, maine darwaza khola, Bhatt sahab ko laga, unhone kaha, "Hey, this is fantastic, you are taking, this is a sportsman spirit, I'm glad you are doing the other old man's role." Maine kaha, "Bhatt sahab ek minute rukiye." I took him to his window. I said, "Wo taxi dekh rahe hain, इसमें मेरा सारा सामान पड़ा है, मैं जा रहा हूँ शहर को जाके, पर जाने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप दुनिया के सबसे बड़े फ्रॉड हैं." मतलब दिस इज तो वेरी माइल्ड वर्जन ऑफ लैंग्वेज आई एम टॉकिंग टू यू, दिस इज द माइल्डेस्ट. सब बोल रहा था, मतलब जो भी मुंह में आ रहा था, बट आई वॉज क्राइंग ऑल्सो, आई वॉज डेस्परेट, आई वॉज हॉरिफाइड. और फिर मेरे को जब कोई फाइनली एक गुस्से में एक क्लाइमैक्स की लाइन मिलनी बहुत ज़रूरी होती है, ये अब कोई क्लाइमैक्स ही लाइन नहीं मिल रही थी, जब मुझे कुछ नहीं मिला तो मैंने कहा, "और भट्ट साहब, आप सच्चाई पे फिल्म बना रहे हैं, आप में खुद में सच्चाई नहीं है, आप कैसे ये फिल्म बना सकते हैं, सारांश आपकी फिल्म तो झूठी है, और अब लाइन नहीं मिल रही कोई कमाल की, और आपकी फिल्म झूठी है, और मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैं एक ब्राह्मण हूँ, मैं आपको श्राप देता हूँ." तो मैंने भट्ट साहब को पकड़ी, क्या बोला, आई वॉज हाउलिंग, आई वॉज डेस्परेट, आई वॉज सो सैड, आई वॉज सो डिसअपॉइंटेड, सो हर्ट, सो डिजेक्टेड. बट मैं अब तो मैं हंसते हुए बोल रहा हूँ, बट उससे, और मैं बोल के श्राप देता हूँ, और मुझे लग रहा था यहाँ से कुछ निकल जाए जरा वो चिंगारियाँ मिंगारियाँ, तो मज़ा आ जाए, यहीं पर भस्म हो जाए. मैं फिर 9-6 सीढ़ियाँ उतरा और मैं टैक्सी में बैठा, और भट्ट साहब ऊपर से चिल्लाए, "अरे ऊपर आ, ऊपर आ, अरे ऊपर आ." फिर मैं चढ़ा सीढ़ियाँ, वो आया और मैं ऊपर गया, उन्होंने फ़ोन उठाया और राजश्री में फ़ोन किया, उन्होंने कहा, "ये फिल्म तो मैं अनुपम खेर के साथ ही बनाऊँगा." एंड एज दे से रेस्ट इज हिस्ट्री. सो नहीं, नहीं, मैं कुछ नहीं जानता. तांबे, चौंतीस साल से दोस्तों, 515 फिल्में करने के बाद याद ही बाहर जाना चाहता है. इनकी दुकान दूसरी जगह लगने वाली, क्या यहाँ की फोटो हो गई, आई कैन अंडरस्टैंड. ओके दादा, थैंक यू, ऑल अप. नहीं, जाओ भी, हटो.
तांबे जी आपके फोटोग्राफ मुझे मिले, मुझे अच्छा लगा. सो व्हाट आई एम एक्चुअली ट्राइंग टू से, व्हाई दिस होल, दिस हैज नथिंग टू डू विद, बिकॉज मुझे आपने बड़ा इंटेलिजेंट बनाया आज. मुझे पता ही नहीं था कि मैं इस तरह की अच्छी बातें करता हूँ. नो सीरियसली, दिस इज व्हाट माय आई थिंक स्ट्रेंथ इज, दैट आई नेवर रियलाइज दैट मैंने इनको, मैंने ये जरूर पता था कि जब इन्होंने फिल्म कंप्लीट की तो मैंने कहा विवेक ने के साथ मैंने पहले काम किया है, मेरी कंपनी में काम करते थे, इनकी बाकी फिल्में देखी हैं, बट ये फिल्म इसने यहाँ से निकली है, इस फिल्म के बाद ये एज ए पर्सन चेंज हो जाएगा. बिकॉज दैट इंसिडेंट ऑफ श्राप चेंज्ड मी, इट ऑल्सो मेड मी रियलाइज कि आपकी जिंदगी में कभी भी कोई भी आपको निकाल सकता है किसी चक्कर में. द अदर डिसइल्यूजनमेंट, बिगेस्ट डिसइल्यूजनमेंट केम इन द फॉर्म ऑफ इंडिया अगेंस्ट करप्शन. इंडिया अगेंस्ट करप्शन, अगेन आई सेड हिंदुस्तान के बारे में बात हो रही है, हिंदुस्तान के बारे में पहली बार कुछ ऐसी बात हो रही है जिसमें लोग इकट्ठे हो रहे हैं हज़ारों की तादाद में. आई वाज शूटिंग इन पुणे, आई नेवर न्यू हु मनीष सिसोदिया वाज, हु अरविंद केजरीवाल वाज, हु, आई ओनली न्यू अन्ना हजारे. और मैंने उनको खुद फ़ोन करके बोला मैं इस मूवमेंट को ज्वाइन करना चाहता हूँ बिकॉज ये हिंदुस्तान के बारे में है और हिंदुस्तान की एक सर्टन ब्रीड के बारे में है. सो मैं गया और मैंने वहाँ पर स्पीच दी और मैंने बोला और मुझे लगा कि बड़ा अच्छा है और कितनी बातें हो रही हैं. एंड इट टर्न्ड आउट टू बी सो डिसअपॉइंटिंग, इट वॉज सो डिसअपॉइंटिंग. द बिगेस्ट डिसअपॉइंटमेंट, वन ऑफ माई बिगेस्ट डिसअपॉइंटमेंट इज द आउटकम ऑफ इंडिया अगेंस्ट करप्शन. नो लुक, आई सी द पिक्चर्स ऑफ अरविंद केजरीवाल लाइंग डाउन इन सम ऑफिस, आई फील how the majority of youth of India was conned, yes, by these certain people. How means I don't have, mujhe maine abhi aur 500 film karunga magar mujhe kisi se darne ki, jab aap sach bolte hain na to aapko yaad rakhne ki zarurat nahi hai. You see why this book is important today, not because it's and I represent Hindi cinema, Bollywood, so to say that Bollywood में ऐसा बात नहीं, मैं भी Bollywood की बात करता हूँ, ये भी Bollywood फिल्म में बनाते हैं, so we are not different.